हाय गाइस, वेलकम टू दीप इलेक्ट्रॉनिक्स लैब। तो आज की ये जो वीडियो है, इस वीडियो का टॉपिक मैंने यूट्यूब की कमेंट बॉक्स से मैंने पिक किया हूँ और बहुत सारे सब्सक्राइबर ने मुझे क्वेश्चन किया था कि अगर हमें एक टेक्नीशियन बनना है, एलसीडी एलईडी या कुछ भी चीज़ का टेक्नीशियन बनना है तो उसके लिए हमें कंप्यूटर का नॉलेज होना ज़रूरी है या नहीं। इसके ऊपर आप हमें एक डिटेल में वीडियो बना के बताइए। तो आज इसी टॉपिक के ऊपर हम बात करेंगे कि अगर आपको एक टेक्नीशियन बनना है तो आपको कितने कंप्यूटर के नॉलेज होना ज़रूरी है और आप कहाँ कहाँ पे इस नॉलेज को इस्तेमाल कर सकते हो और रिपेयरिंग के टाइम लैपटॉप या कंप्यूटर आपको कहाँ कहाँ पे ज़रूरत होगी। तो इसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे इसी वीडियो के अंदर। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, उसके बाद चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो चलिए सबसे पहले देख लेता हूँ कि अगर मान लीजिए आपके पास कोई भी चीज़ रिपेयरिंग करने के लिए आए हैं और वो जो सारे बोर्ड है वो एसएमडी पैकेज में है, और क्योंकि एसएमडी पैकेज में आपको देख के पता नहीं चलेगा कि कौन सा रजिस्टर है, कौन सा ट्रांजिस्टर है, कौन सा डायोड है, क्योंकि अभी जो एसएमडी पैकेज में जो डायोड होता है वो भी 3 लेग्स वाला होते हैं और जो रजिस्टर होते हैं वो भी एक ही के अंदर 8 रेजिस्टेंस 6 रेजिस्टेंस इनबिल्ट होता है। तो इसलिए आपको पता नहीं चलता है देख के कि ये हमारा रजिस्टर है, कैपेसिटर है, कॉइल है या ये कोई और चीज़ है। तो उसको अगर पता लगाने के लिए आपके पास एक स्मार्टफोन या कंप्यूटर होना ज़रूरी है। आप ये काम मोबाइल फ़ोन के ज़रिए भी कर सकते हो, लेकिन अगर आपके पास एक कंप्यूटर है तो आप इस तरह की जो चीज़ें हैं बहुत ही आसानी से समझ पाओगे और ढूंढ पाओगे, क्योंकि मोबाइल में कई बार बहुत छोटा स्क्रीन के वजह से दिक्कतें होती है, बहुत ही जो डेटा शीट होता है उसको डाउनलोड करने में। मैं दूसरी पॉइंट बताता हूँ कि अगर आपको एक कोई भी पैनल का डेटा शीट डाउनलोड करना है मोबाइल से भी हो जाता है, लेकिन अगर आपके पास एक कंप्यूटर है, बड़े वाला स्क्रीन है, तो आप उसको जो अपना पिन का जो सारे जो पिन होता है LVDS सिग्नल्स का, वो सारे पिन बहुत ही अच्छे से समझ पाओगे, देख पाओगे और कहाँ पे कौन सा कनेक्शन हमें करना है वो भी बहुत ही अच्छे से क्लियरली आपको देखने को मिलेंगे। तो ये रहा दूसरा पॉइंट। और तीसरा पॉइंट, अगर आपके पास सिर्फ LCD LED नहीं है, LCD LED तो है ही है, उसके बाद चाहे आपके पास राउटर रिपेयरिंग करने के लिए आया है, चाहे आपके पास सेट टॉप बॉक्स रिपेयरिंग करने के लिए आए, चाहे आपके पास प्रिंटर रिपेयरिंग करने के लिए क्यों ना आए, तो उसका जो बायोस प्रोग्राम होते हैं, तो बायोस प्रोग्राम अगर क्राफ्ट हो जाए इन सारे चीज़ों के अंदर, तब आपको कंप्यूटर की 100% ज़रूरत होगी। और ये जो काम है आपके मोबाइल के ज़रिए नहीं होगा, तब आपको अगर नया वाला सॉफ्टवेयर अगर डालना है तो कंप्यूटर के मदद से ही आपको डालना होगा, क्योंकि इस तरह की जो फीचर से इस्तेमाल करने के लिए मोबाइल में सपोर्ट नहीं करेगा। हमारे पास जो RT809F प्रोग्रामर है या RT809H प्रोग्रामर है, उसको ऑपरेट करने के लिए हमें एक सिस्टम की ज़रूरत होगी, चाहे वो कंप्यूटर हो चाहे आपका लैपटॉप हो। चौथा पॉइंट की अगर बात करें हम, चौथा पॉइंट ये हुआ कि मान लीजिए अगर आपको किसी भी चीज़ के बारे में अच्छे से जानकारी प्राप्त करना चाहते हो, इसलिए अगर आप जब गूगल सर्च करोगे तो क्या होता है कि हमारे बड़े स्क्रीन होने के वजह से सारे कुछ अच्छे से देखने को मिलता है। तो ये हो गया हमें चौथा पॉइंट। और पांचवा पॉइंट या लास्ट पॉइंट, तो मान लीजिए अगर आपके पास एक माइक्रोस्कोप है या एक DSO है, तो अगर माइक्रोस्कोप का जो डिस्प्ले होता है वो छोटा होता है, तो आप क्या कर सकते हो, उस माइक्रोस्कोप को अपने कंप्यूटर या लैपटॉप के साथ कनेक्टेड करके आप बड़े बड़े तरीके से, यानी कि बड़े बड़े पिक्चर के साथ बड़े डिस्प्ले पे आप अपना सारे जो ट्रैक है वो देख पाओगे। ये रहा हमारा पांचवा बेनिफिट अगर आपके पास एक कंप्यूटर या लैपटॉप है। और एक चीज़ बता देता हूँ कि अगर आपके पास कंप्यूटर या लैपटॉप का नॉलेज नहीं है तो आपको रिपेयरिंग का काम करने में बहुत ही दिक्कतें होंगी, क्योंकि अभी जो स्मार्ट टीवी आते हैं, क्योंकि स्मार्ट टीवी में बहुत ऐसा प्रॉब्लम आती है कि हमारा लोगो आने के बाद रुक जाती है, वो ऑन नहीं होती है। तो वो जो प्रॉब्लम होता है वो सॉफ्टवेयर का ही होता है, और उस टीवी में, कोई भी स्मार्ट टीवी में सॉफ्टवेयर डालने के लिए आपको कंप्यूटर का 100% ज़रूरत होगी, क्योंकि अगर सारे जो टीवी होता है उसमें आपका पेन ड्राइव सपोर्ट नहीं करेंगे, और आप अगर निकाल के अगर जो चिप है उसके अंदर जो IC लगा हुआ है उसको निकाल के अगर प्रोग्राम करोगे तो तब भी आपको सॉफ्टवेयर की और उसके साथ साथ आपको सिस्टम की ज़रूरत होगी, चाहे आप लैपटॉप ले रहे हो या कंप्यूटर ले रहे हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा।
आई थिंक गाइस आपको अच्छे से पता चल गया होगा कि आप रिपेयरिंग के फील्ड में कहाँ कहाँ पे अपना कंप्यूटर या लैपटॉप को इस्तेमाल कर सकते हो और आपको कितना नॉलेज होना चाहिए इन सारे चीज़ के बारे में। तो गाइस अगर कुछ आपको जानकारी चाहिए और भी तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। उसके अलावा आप मुझे पर्सनली कांटेक्ट करना चाहते हो तो नीचे मेरा इंस्टाग्राम और फेसबुक का लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे जाके आप मेरे साथ कांटेक्ट कर सकते हो।